कुछ 450 करोड़ साल के आसपास अनुमानित है। कहते हैं कि मानवीय मस्तिष्क समय और अंतरिक्ष की विशालता की कल्पना करने में संघर्ष करता है। इन 450 करोड़ साल में जीवन की शुरुआत कब हुई? अगर जीवन की शुरुआत तक पहुंचना आसान था तो पृथ्वी की स्थापना के जल्दी बाद ही जीवन शुरू हुआ होगा। लेकिन अगर जीवन की शुरुआत तक पहुंचने का सफर कठिन रहा होगा तो पृथ्वी पर जीवन शुरू होने में काफी समय लगा होगा। लगभग 6.5 करोड़ साल पहले मेक्सिको में एक उल्कापिंड गिरा। उसके गिरने से धरती पर जो प्रलय आई, उससे जो तबाही हुई, उसका एक शिकार डायनासोर भी थे। नतीजा ये हुआ कि डायनासोर धरती से लुप्त हो गए। उनके लुप्त होने से धरती पर दबदबा बनाए रखने वाली एक प्रजाति गायब हो गई। इसी कारण और प्रजातियों को मौका मिला कि वह अपना प्रभाव जमा सके। यह इसी हादसे के कारण हुआ कि मनुष्यों की पूर्वज प्रजातियां फल फूल पाई और परिणाम स्वरूप कुछ 6.5 करोड़ साल बाद हम धरती पर एक प्रभुत्व वाली प्रजाति है। यदि 6.5 करोड़ साल पहले वह उल्कापिंड धरती पर न गिरा होता तो मेरे ख्याल से धरती पर जीवन की कहानी कुछ और ही होती। पृथ्वी पर सबसे पहले जीव था बैक्टीरिया, जो कि लगभग 35 अरब साल पहले विकसित हुआ था। ये एक सेल से बने हुए थे जिनमें नाभिकीय धातु फेरी से प्रदान की जाने वाली ऊर्जा का उपयोग करके खाने को तैयार करते थे। इन बैक्टीरिया के विकास से बाद में अन्य जीवों का विकास हुआ, जैसे कि सामान्य पौधे और जंतु। पृथ्वी का सबसे पुराना जीव नीलहरित शैवाल ही है। नीलहरित शैवाल एक जलीय पौधों का समूह है जिसे साइनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है। यह एक जैविक खाद है जिसे धान के उत्पादक के लिए तैयार करते हैं और इससे 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन की पूर्ति होती है। इस शैवाल से बीजों में अंकुरन और फसलों में बढ़ोतरी भी होती है। किसी विशाल पत्ते या फिर कॉफी टेबल जितनी बड़े उंगलियों के निशान जैसे दिखने वाले एक जीवाश्म ने कई दशकों से वैज्ञानिकों को उलझा रखा था। आखिर उसकी पहचान हो गई। डिकिंसोनिया के अंडाकार शरीर की लंबाई में वाले जैसी संरचना होती है और यह 4.6 फीट तक बढ़ सकता है। इस जीव का विश्लेषण करने के बाद पता चला है कि यह 55.8 करोड़ साल पहले पृथ्वी पर भारी संख्या में मौजूद थे। ये जीव एडियाकारा बायोटा का हिस्सा है। ये जीव उस वक्त पृथ्वी पर थे जब यहाँ बैक्टीरिया का दौर चल रहा था, यानी आधुनिक जीवन शुरू होने के करीब।